दुख इंसान को अल्लाह के करीब करते हैं। आपको न भी समझ आई तो जुमला बड़ा मजेदार है, मेरी तरबियत करेगा। दुख इंसान को अल्लाह के करीब करते, सुख बंदे को अल्लाह से दूर करते। याद रखना, जिनको दुख कोई नहीं ना होता वो तो बैतुल्लाह के गुलाब को पकड़ के भी नहीं रोते। जो तड़प रहे होते ना, तड़प रहे होते, सिसकियां ले रहे होते, उनके करीब जाके पूछो बाबा क्या मसला है, तो कहते हैं बेटी ससुराल में दुखी है, बेटा जवान है पर बेऔलाद है। दुख है ना जिन लोगों को, उनके पास दर्द है, उनकी आंखों में आंसू है। लेकिन जो सुखी है उनका माहौल, उनको उनके मामला सख्त हो जाते।